मेहनत करने वाले नहीं, मेहनत को करवाने वाले जीत रहे हैं। यूट्यूब के मालिक ने कभी वीडियो नहीं बनाई, उबर के मालिक ने कभी भी टैक्सी नहीं चलाई, फिर भी दुनिया भर में सबसे ज्यादा पैसा उन्हीं के पास जाता है। क्यों? अमेजॉन ने ना कभी प्रोडक्ट बनाया और ना कभी कोई प्रोडक्ट बेचा, फिर भी जब भी प्रोडक्ट बिकता है तो सबसे ज्यादा पैसा अमेजॉन कमाता है। क्यों? देश के सबसे बड़े हॉस्पिटल चेन्स के मालिक ने कभी भी ऑपरेशन नहीं किया, लेकिन जब भी ऑपरेशन होता है किसी का तो सबसे ज्यादा वही कमाते हैं। मुकेश अंबानी ने ना कभी सब्जी बेची और ना कभी कोई सब्जी उगाई, आज हर सब्जी बिकने पर सबसे ज्यादा पैसा उन्हीं को मिलता है। मेहनत करने वाले हजार हैं पर प्लेटफॉर्म देने वाले बहुत कम। आज के जमाने में मेहनत करना एक काम नहीं, एक सिस्टम बनाना भी मेहनत है। अगर बात सही लगी तो कमेंट में लिखो, मैं अपना प्लेटफॉर्म बनाने आ रहा हूं।